अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अपोलो एयर कंप्रेसर की तरफ से हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि किस तरह से आप अपने कंप्रेसर की प्रेशर एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो बिना देर किए आइए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इसकी जेन्युइन सेटिंग 120 पे है, इसलिए ये 120 पे जाके रुक चुका है। अब हम आपको ये बताएंगे कि आप इसको अपनी मर्ज़ी से एडजस्ट कैसे कर सकते हैं। उसके लिए हमें करना ये होगा कि इसका पहले अभी तक जो प्रेशर बना है वो हमने निकाल देना है। देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल ज़ीरो पे आ चुका है। अब इसमें प्रेशर बिल्कुल भी मौजूद नहीं है। तो अभी हमको करना ये है कि ये इसका ऑटोमेटिक स्विच है, हमें ये इसका ऊपर वाला ये कवर खोलना होगा। जी, हमने इसका कवर खोल लिया है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि इसके ऊपर दो निशान मौजूद हैं, एक प्लस का है, एक माइनस का है। ये देखिए, तो अब आपको करना ये है कि इसको हम थोड़ा सा माइनस की तरफ घुमाएंगे। इसको माइनस की तरफ घुमाने के बाद मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये बिल्कुल अभी भी ज़ीरो है। अभी हम इसको ऑन करेंगे। जैसा कि आप अब ये देख सकते हैं कि पहले ये 120 पे बंद हुआ था, लेकिन जैसे ही हमने इसको माइनस की तरफ घुमाया तो अभी ये 90 पे बंद हुआ है। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल 90 पे जाके अभी ये बंद हुआ है। तो अभी मैं आपको ये दिखा दूँगा, इसका हम प्रेशर
90 पे बंद होने के बाद ये 60 पे जाके दोबारा से इसने स्टार्ट लिया। तो इसी तरीके से आप अपने कंप्रेसर को एडजस्ट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। और ये देखिए ये दोबारा से 90 पे बंद हो चुका है। तो इसी तरह की और मज़ीद इन्फॉर्मेशन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल अपोलो एयर कंप्रेसर को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हम इसी तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।